नमस्कार मारुति टीवी ओडिशा को स्वागत। आपण भल पाइबा स्वरूप लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करेंगे। चलतु आज संपूर्ण खबर पर नजर पकाइबा। एबे भी आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार 23 तारिख अशांत रहिबा समुद्र। उत्तर ओडिशा रे प्रबल वर्षा आशंका। 70 किलोमीटर बेगरे झटका देव पवन। तेबे आगकू केउं जिला को केते परिमाण रे वर्षा हेबो एवं केउं जिला को एहर प्रभाव अधिक रु अधिक मात्रा रे रहिबो ता नै संपूर्ण अपडेट जानतु। किंतु ता पूर्व भिडियो को गोटे लाइक करंतु एवं चैनल को नुआ आसथिले सब्सक्राइब करंतु। सूचना अनुसार 23 तारिख सकाळु अशांत होई उठिबो समुद्र। समुद्र भितर को न जीवा पई मत्स्यजीवी को परामर्श दिया जायछि। एपटे 23 रु 25 जाय उत्तर उपकूल ओडिसा रे वर्षा आशंका थिबा बेले किछि स्थान रे प्रबल वर्षा नै चेतावनी देइछि पाणीपाग विभाग। 70 किलोमीटर बेगरे झटका देई पारे पवन। 22 रे लघुचाप धाना बांधुथिबा बेले 24 तारिख रे या नै पारे अवपातर रूप। राज्य रे किछि स्थान रे काळबैशाखी वर्षा होइथिबा बेले बंगोपसागर रे दाना बांधुछि लघुचाप। घूर्णिबलय सृष्टि पई वातावरण अनुकूल रहिछि। दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर रे लघुचाप क्षेत्र सृष्टि हेबा परे एहा उत्तर पूर्व दिगरे गति करिवो। केंद्रीय बंगोपसागर रे अधिक घनीभूत होई नै पारे अवपातर रूप। तेबे आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु कहा जायछि 23 तारिख सकाळु अशांत होई उठिबो समुद्र। मत्स्यजीवी को समुद्र मना। 23 तारिख पूर्व समुद्र फेरी आसिबाकू परामर्श। मे मासरे संभाव्य बात्या नै छनका सृष्टि होइथिबा बेले लघुचाप और अवपात जोगु वर्षा और पवन नै सतर्क करिछि पाणीपाग विभाग। प्रबल वर्षा आशंका। 23 और 24 तारिख रे उत्तर ओडिशा रे वर्षा आशंका। किछि स्थान रे प्रबल रु अति प्रबल वर्षा नै चेतावनी। कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा बालेश्वर और मयूरभंज रे प्रबल वर्षा। 25 तारिख रे बालेश्वर भद्रक केन्द्रापड़ा कटक जाजपुर केन्दुझर मयूरभंज रे वर्षा आशंका। केवल वर्षा नुहे पवन रे झटका नै मध्य आकलन करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। 70 किमी बेगरे झटका। 23 तारिख सकाळु केंद्रीय बंगोपसागर रे घंटा प्रति पवनर बेग रही पारे 40 रु 50 किलोमीटर। मझिरे मझिरे देई पारे 60 किलोमीटर बेगरे झटका। 24 तारिख उत्तर बंगोपसागर रे पवनर बेग वृद्धि पाइबो। घंटा प्रति 50 रु 60 किलोमीटर बेगरे पवन बहिबा आशंका। 70 किलोमीटर बेगरे देई पारे झटका। समुद्र उपरे भागर तापमात्रा स्वाभाविक ठारू 2 रु 3 डिग्री अधिक रहितबा बेले पूर्व दिग को गति करुछि बादल। उत्ताप सह जलीय बाष्प निरंतर भाव प्रभावित होइतबारु बात्या पाई पाग अनुकूल रहिछि। वर्तमान थिला एति न्यूज। एमिति लेटेस्ट खबर जानिया पाई हम चैनल सह जोडी हेइ रहंतु। चैनल को सब्सक्राइब करंतु एवं पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन पर ऑन करके रखंतु। जेबे भी जे कोनोसी सटीक खबर आपण माने हम चैनल माध्यम रे पाई परिबे।